अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज संडे और बाइक है फुल ख़राब क्योंकि मीरपुर भी गया है इसको मैं लेके कश्मीर। उसके बाद मैं लाहौर ऑटो शॉप पे गया हुआ था तो इसी पे गया हूँ। तो अभी इसकी हालत बहुत ख़राब है। हालांकि मीरपुर से मैंने इसका करवाया था काम, लेकिन उस बंदे ने इतना खास काम नहीं था किया, मतलब कि मुझे इतना पसंद नहीं आया। तो फिर भी वैसे भी काफ़ी चल गई है। वहाँ से वापस आई है, वापस आके लाहौर गई है। और वो तकरीबन मैंने एक दिन में 260 किलोमीटर टोटल चली थी उस लाहौर जब गया था। तो अभी हालत काफ़ी ख़राब है। अभी दिखाता हूँ कि लाहौर से वापसी भी आते हुए हमारा जो है ना लगे थे उसमें रोड बहुत ख़राब है। तो चक्का इसका हो गया बहुत ज़्यादा तेरा। अभी इसका चक्का भी सीधा बल्कि सीधा तो नहीं होगा, नया ही डलेगा जहाँ तक मुझे लग रहा है। उसके बाद ट्विनिंग वगैरह और दुलवानी है, गंदी हुई है और काफ़ी इसका काम आने वाला है। तो आज देखते हैं क्या क्या हम करवा सकते हैं और चलते हैं और दिखाता हूँ पहले क्या क्या हालात है मेरी बाइक के। हाँ जी, तो सबसे पहले तो ये सीट कवर चेंज होना है। सीट कवर बहुत पुराना लगा हुआ है और इसको चेंज करवाना है। उसके बाद आ जाती है बारी और ये मेन चीज़ ये देखा जाए, ये गोल होना चाहिए। और ये क्या चीज़ है, ये लगा था और ये दोनों साइडों से जो है ना ये इसकी तार टूट गई है और ये जो है ना टेढ़ा हो गया। मुझे लग रहा है सीधा हो, जहाँ तक मुझे लग रहा है नया ही डलेगा। उसके बाद गंदी फुल है और इसकी ट्यूनिंग भी होनी है और क्या चीज़ है। और बाकी जाके देखते हैं क्या क्या इसमें काम निकलते हैं, फिर सारे वो करवाते हैं। अच्छा, तो सर्विस स्टेशन पे मैं आ गया हूँ। बाइक खड़ी कर दी है, वो वॉश होने लगी है क्योंकि बाइक गंदी बहुत है, किसी बंदे ने हाथ नहीं लगाना जब तक वो साफ़ ना हो। तो अभी वॉश करवाऊँगा, वॉश करवा के फिर उसकी ट्यूनिंग वगैरह के लिए और चक्के वगैरह के लिए जाएंगे उधर पुल के नीचे। बाइक मार्केट है हमारे यहाँ पे गुजरावाला में, वहाँ जाएंगे। वहाँ जाके अब इसका जो बाकी का काम है वहाँ से करवाएंगे। फिलहाल तो अभी वॉश वाले। अच्छा जी, तो बाइक हो गया वाश। तो अब हम जा रहे हैं पुल के नीचे, वहाँ जाके जो है ना बाकी इसका जो काम रह गया है ट्यूनिंग वगैरह जो भी, तो काफ़ी कुछ मैं देख रहा हूँ, बड़ा कुछ निकल रहा है, धुल रही है, साथ साथ खर्चे निकल रहे हैं। तो अब वो काम करवाएंगे। तो चलें अब चलते हैं पुल के नीचे। और ये अहमद साहब आए हैं कंपनी देने के लिए मुझे कि मैं बोर ना हो जाऊँ। और एज़ यूजुअल जब बाइक धुलवाओ बाइक में स्टार्ट नहीं होना होता। अब बाइक का जो प्लग है उसमें हवा मारेंगे फिर जाके ये स्टार्ट होगी। अच्छा, तो बाइक दे दी है सही होने के लिए। अभी हम मल्टन जा रहे हैं, मोबाइल का थोड़ा बहुत काम है, मोबाइल के प्रोडक्ट वगैरह चेंज करवाने हैं, वो बहुत ख़राब हुए हैं। और उसके बाद फिर दोबारा वापस आते हैं, देखते हैं क्या चीज़ होगी। क्या ट्यूनिंग वगैरह यहाँ से होगी, बाकी चक्का और सीट का कवर वगैरह वो खुद ही चेंज करवाना है, वो खुद ही नया लगना है। तो चले यहाँ पहले माल्टन चलते हैं, वहाँ से मोबाइल का काम करते हैं। अच्छा, तो मोबाइल का कवर और प्रोटेक्टर वगैरह सारा को लग गया और अब हम दोबारा जा रहे हैं बाइक के लिए। अब देखते हैं वो उसका काम करना तक पहुँचा है और जो जो रह गया वो तो आप खुद करवाना ही करवाना है। तो चलें, अहमद साहब अपनी प्रोडक्ट तैयार करके बैठे हुए हैं। ये ले लिए हैं, चक्के की तारें ले लिए हैं और प्लग ले लिया है, प्लग होल्डर ले लिया क्योंकि स्टार्ट होने का मसला था। और ये खुली हुई है सारा, उसके लिए ट्यूनिंग के लिए खोल के रख दिया। फाइनली खज्जल खराबी के बाद पूरी मार्केट में कहीं से भी नहीं मिला। क्या नाम है इसका जी, APL का कोई चक्का है, पूरी मार्केट में किसी के पास नहीं है। और ये बाहर से मुझे जाके मिला और नया रिम और पुराना रिम दोनों ले आए हूँ। अब यहाँ से वो चेंज होंगे। ये फर्क नज़र आ रहा है, अच्छा खासा ऊपर से नज़र आ रहा है। ये गोल नहीं है, अब ये नया डलेगा। इसकी हालत बहुत ख़राब हो गई हुई थी, ये ख़राब हो गया है और ये पता नहीं क्या क्या है। ये अब नया है, ये इसकी तारें, अब ये नया रिम लगेगा। बाइक की ट्यूनिंग हो गई ऑलमोस्ट, वो बंद हो रही है। तो अब मैं रिम्बल के पास आया हूँ, रिम का देख रही हूँ कि कहाँ तक पहुँचा है।
और शुरू हो गई हैं। व्हील हो गया, व्हील ले आया हूँ, अब बस इशारा लग रहा है, उसके बाद ऑलमोस्ट कंप्लीट होगी भैया, इशारा भी चल गया। और अब सीट का कवर रह गया, अब सीट का कवर सोच रहा हूँ लगवाऊँगी ना, क्योंकि रात हो गई है। देखो, और अब सीट की बारी आ गई है। ये अंकल जी हैं, इन्होंने पुत्र लेके आप मैं तेनों हर शय कर देंगे, कवर चेंज करवाना था, कहते हैं मैं अंदर फोम शोम हर चीज़ उसको मज़े की करके दूंगा। मैं कहा ठीक हो गया। अब सीट कवर ले आए हूँ, अब अंकल का काम शुरू हो गया, अब देखें कितनी देर लगती है। तो मोटरसाइकिल ऑलमोस्ट रन हो गया, अब इसका बस सीट का रह गया। सीट कवर लगवाने के लिए अभी देख के आया हूँ, और बाकी तकरीबन ख़त्म है। सुबह 1 बजे आया था दोपहर को, और अभी टाइम हो गया है 6:40, थोड़ी देर लगी है और मत बज गई है। नई सीट लग गया, शुक्र है सारा काम ख़त्म हुआ। मैं तो थक गया हूँ फुल, और फाइनली कंप्लीट हो गई। 7 बज गए हैं, 1 बजे का आया हूँ, 7 बज गए हैं, और अब आके बाइक का सारा काम ख़त्म हुआ है। और तकरीबन अब जो है ना लास्ट टच हो रहा है, मतलब क्या वो मन कर रहे हैं सीट जो अभी लेके आया हूँ, और टोटल कंप्लीट हो गई है ना। वो जो आज जो हालात होंगे बहरहाल ख़त्म हुआ है। अब जो है घर जाएंगे, जाके 7 बज गए, 8 बजे जिम जाना है, मतलब कि घंटे का रेस्ट मिलना है, और उसके बाद दोबारा से जिम, और उसके बाद आके फिर रेस्ट मिलना है। आज का ब्लॉग इतनी था, तो अगर पसंद आए तो लाइक करो, और दोस्तों के साथ शेयर भी करो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि मैं ऐसे ही मज़े के ब्लॉग लेके आता रहूँ। और ठीक है।